والسلام على المهيمن على رسله والخاتمة لأوصيائه والشافع إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف الأبي القاسم محمد صلوات الله عليه وسلم صلي على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواحنا الفداء أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور صلوات الله اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك آج کا عنوان انشاءاللہ مسلمانوں کی سب سے بڑی اور بنیادی مشکل کا حل ہے ہم سب جانتے ہیں ہم یہاں جتنے بھی لوگ موجود ہیں ہم سب کلمہ توحید پڑھنے والے ہیں اور اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اور ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ جب محشر میں اپنی قبور سے اٹھائے جائیں گے تو انشاءاللہ ہم لواء الحمد کے سائے میں بطور مسلمان اٹھیں گے اور جہاں ہمارے عقیدہ یہ ہے اس کے ساتھ ہم عمل کے میدان میں یہ بھی بلیف رکھتے ہیں کہ جو جو احکامات ہمیں بتائے گئے ہیں مسلمان ہونے کے لیے جو جو پریکٹسز ہیں انہیں بھی کرنے کی ہم بھرپور کوشش کرتے ہیں اور ان احکامات کے اندر ان عوامل کے اندر ان پریکٹسز کے اندر جو سب سے بڑا سب سے بنیادی عمل ہے کہ اگر وہ قبول ہو جائے تو اس کے سوا باقی ساری چیزیں قبول اگر وہ ایک عمل قبول نہ ہو تو اس کے سوا کوئی دوسری عبادت قبول نہیں ہوتی جو ہے نماز نماز ایک ایسی عبادت ہے جو اگر قبول ہو گئی تو اس کے سوا سب قبول اور اگر وہ قبول نہ ہوئی تو کچھ بھی قبول نہیں ہوتا یہ سب ہم سب کا ماننا ہے لیکن ہم سب یہ بھی مانتے ہیں کہ ہماری نماز کے اندر وہ کانسنٹریشن نہیں ہوتی ہماری نمازیں اس لیول کی ہوتی ہی نہیں ہیں اس معیار کی ہوتی ہی نہیں ہیں جیسی ہونی چاہیے ہیں ہم سب کو یہ پتہ ہے بہت اچھی طرح کہ جو نماز ہمیں اہل بیت نے سکھائی جو ان کے پڑھنے کا انداز تھا اور جو ہمارے پڑھنے کا انداز ہے اس میں بہت بڑا فرق ہے اور قرآن نے اس کی مذمت بھی کی ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون قرآن نے کیا کہا ہے وائے ہو ان نماز پڑھنے والوں کے لیے بے نمازیوں کے لیے نہیں افسوس ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں لیکن سستی و کاہلی کے ساتھ اسلام قرآن دین آپ کا عقیدہ سستی کے ساتھ نماز پڑھنے والوں کو ویلکم نہیں کرتا انہیں اپریشیٹ نہیں کرتا پھر دوسری جگہ پروردگار عالم کہتا ہے لا تقرب الصلاۃ صلاۃ وانتم کسارا نماز کے قریب ہی نہ آؤ جب تمہارے اندر پورے ہوش و حواس نہ ہوں نماز نہ پڑھو اس وقت جب تک تم پوری طرح سے اللہ کے سامنے حاضر نہیں ہو لا تقرب الصلاۃ اور پھر کبھی منافقین کی صفات جب بتائی جاتی ہیں انشاءاللہ کہ ہم میں سے کوئی منافق نہیں لیکن منافقین کی صفات جب بتائی جاتی ہیں تو اس میں کیا پروردگار عالم کہتا ہے ان المنافقین الذین یخادعون اللہ وهم خادعهم منافقین وہ کون ہیں جو اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں جبکہ اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے کس طرح وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى منافقین کون ہیں جب انہیں نماز کے لیے بلایا جاتا ہے کہا جاتا ہے کہ نماز کے لیے اٹھو تو وہ اٹھتے ہیں ایسا نہیں ہے نماز نہیں پڑھتے وہ اٹھتے ہیں لیکن سستی کے ساتھ کاہلی کے ساتھ وَيُرَاؤُونَ النَّاسِ اور لوگوں کو دکھانے کے لیے اٹھتے ہیں ریاکاری کے ساتھ انشاءاللہ کہ کسی کی نیت خراب نہیں ہوگی ہم میں سے منافقین کی نیت خراب ہوتی ہے منافق نیت کا برا ہوتا ہے ہم نیت کے اچھے ہوتے ہیں عمل میں برے ہو جاتے ہیں ہم اپنی نیت کو پوری طرح امپلیمنٹ نہیں کر پاتے ہیں میں اس وقت ان لوگوں کو ایڈریس کر رہی ہوں جن کی نیت پر مجھے کوئی شک نہیں ہے اسی لیے میں کہہ رہی ہوں انشاءاللہ ہم میں سے کوئی منافق نہیں ہے منافق ہوتا ہے اس فرش عزا پر نہ آتا اسی لیے خدا نے کہا کہ قوموں کو سالہ ان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ سستی کے ساتھ اٹھتے ہیں پھر اللہ ان کے ساتھ کیا کرتا ہے جو سستی کے ساتھ نماز کی طرف آتا ہے وَلَا إِلَٰهَا أُلَا وَلَا إِلَٰهَا أُلَا تَجِدَا بَيْنَهُمْ سَبِيلًا یہ لوگ جو سستی کے ساتھ آتے ہیں نہ وہ ادھر کے رہتے ہیں نہ وہ ادھر کے رہتے ہیں نہ وہ
ایک جانب کہنا وہ دوسری جانب کہیں مذبذبین بین ذالک، وہ بیچ میں لٹکے ہوئے رہتے ہیں اور ان کو کوئی راستہ نہیں ملتا. عمل ہے، ایسا نہیں ہے نماز نہیں پڑھے، نماز موجود ہے، لیکن نماز کے اندر وہ تمرکز اور وہ توجہ اور وہ کانسنٹریشن نہیں ہے جو آئیڈیل ہونی چاہیے ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم جب نماز کی جانب جائیں تو اپنے اندر سے سب سے پہلے اس بات کو واضح کریں کہ میں نماز کیوں پڑھوں. ہمیں اس بات کا اندازہ ہونا انتہائی ضروری ہے کہ ہم نماز کس مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں. قرآن نے اس مقصد کو بہت آسانی سے آپ کے سامنے رکھ دیا، اقم الصلاۃ لذکری. اللہ قرآن میں کہتا ہے نماز پڑھو کیونکہ اس میں میرا ذکر ہے، مجھے یاد کرنے کے لیے نماز پڑھو. تو نماز اللہ کی یاد ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایک ہماری جو عادت بن چکی ہے، جب ہم، میری اپنی ایک اپروچ یہ رہتی ہے کہ یقیناً ہمیں بہت سارے معاشرتی سوشل پرابلمس کا سامنا رہتا ہے، ہمارے عقائد میں بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں، ہمارے اعمال میں بہت ساری مشکلات ہوتی ہیں، لیکن میں پوری مجلس کے بریک ڈاؤن کرتے ہوئے اس بات کو ضرور میک شور کرتی ہوں کہ جو ایشو ہے اس کا عنوان یا اس کا جو اصل ہماری پرابلم ہے اس کو صرف 5 یا 10 منٹ ڈسکس کیا جائے، اور جو سلوشن ہے اس کو باقی کے 35-40 منٹس ملیں. اگر ہم سلوشنز کو ڈسکس کرنا شروع کر دیں، ہماری بری عادت یہ بن چکی ہے کہ اگر کبھی کوئی کہہ دے ہاں ایک مسئلہ ہے تو ہم اس مسئلے کو ڈسکس کرنے کے لیے بہت دیر لگاتے ہیں، سلوشنز کو نہیں ڈسکس کرتے. اور یہی وجہ ہے کہ ہماری جو آپس کی گفتگو جب پروڈکٹیو نہیں ہوتی تو معاشرے کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آتی. لہٰذا مسئلہ یہ ہے کہ نماز تو پڑھتے ہیں لیکن اس کے اندر وہ توجہ، وہ تمرکز اور وہ کانسنٹریشن اور وہ معیار نہیں ہے جو کہ ہم سے توقع کی جاتی ہے یا ایک مسلمان کی ہونی چاہیے ہے. اور اس کے لیے لازمی ہے سب سے پہلے ہم مقصد جانتے ہوں، کس لیے مقصد ہے نماز کا، مقصد کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرنا. اور پھر اس کے بعد اگر ہم حل کی جانب آئیں کہ ہم کیسے ایک صحیح نمازی بنیں اور بننے دیں دوسروں کو، ہم خود بھی اپنی عبادات کے لیے خالص رہیں اور اس کو صحیح طرح کریں اور کسی دوسرے کے لیے بھی ججمنٹل نہ ہوں. اسی لیے سب سے پہلی چیز کیا ہے، نماز کرتی کیا ہے؟ دیکھیے تاریخ گواہ ہے اس بات پر کہ وہ گناہگار جو نماز پڑھتے تھے انہیں رسول اللہ کی زمانے میں بھی لوگ کرٹیسائز کرتے تھے، تو بڑا گناہگار ہے نمازیں پڑھتا ہے، جو آج بھی ہوتا ہے انفارچونیٹلی. کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ شرابی کبابی ہے اور وہ نماز پڑھے تو ہم اس کا تمسخر کرتے ہیں. دوسرے کو مصلی بننے دیں، نمازی بننے دیں. ایک شخص جو بہت بڑا گناہگار تھا، رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھ رہا تھا، انصار میں سے تھا، مدینے والا تھا، لوگ آئے اور کہنے لگا یا رسول اللہ جانتے ہیں آج فلانے نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی ہے. رسول اللہ نے سوال کیا اور کہا اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ کہنے لگے آپ جانتے ہیں اس کا یہ گناہ ہے، اس نے اتنے لوگوں کا قتل کیا، اتنی عورتوں کے ساتھ زنا کیا اور بہت سارے اس کے گناہ شمار فرمائے. میرے نبی نے کیا جواب دیا؟ ہماری زندگی آسان کر دی، ہمیں ججمنٹل ہونے سے بچا لیا. فرمایا تم جانتے ہو اس کے گناہ کا وزن کم ہے اور جو اس نماز کی نورانیت ہے وہ زیادہ ہے، اور ایک دن اس کی یہ نماز اس کے گناہوں کو پاک کر دے گی. لہٰذا تم اس نظر اس کی نماز کے اوپر رکھو. انسان کتنا بڑا گناہگار کیوں نہ ہو، آپ اور میں اس کو اس حق سے نہیں روک سکتے کہ وہ کوئی عبادت کرے. اس کا جو گناہ ہے اللہ اور اس کے درمیان ہے، ہم نے کس آنکھ سے دیکھنا ہے. وہ حسنہ، وہ نیکی، وہ خیر جو وہ انجام دے رہا ہے، وہ جب رسول کے لیے حجت ہے اور رسول اللہ اس نیکی کے نور کو دیکھ رہے ہیں، تو یقیناً ہماری آنکھیں بھی یہ دیکھیں کہ اگر ایک بندہ، ایک گناہگار، ایک معصیت کار، ایک بہت ہی گیا گزرا شخص کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی یہ اچھائی، اس کی یہ نیکی اس کو نجات دے سکتی ہے، اس کو بہت آگے لے جا سکتی ہے. اور اگر انسان اس رویے کو اپنا لے تو خود نماز کی طرف جاتا ہے، خود نماز کی جانب راغب ہوتا ہے، خود اپنے آپ کو ایک اچھا مصلی بنا سکتا ہے، نماز گزار بنا سکتا ہے. یہ پہلی بات. دوسری چیز جو میں آپ کے ساتھ بطور خاص شیئر کرنا چاہوں گی کہ مثال کے طور پر اگر ہم میں سے کوئی چاہتا ہے کہ اپنے اندر کوئی تبدیلی لے کر آئے،
کوئی ایسی چیز جو اس کے لیے کرنا اس کی خواہش کے مطابق ہے. کسی اور کی مثال نہیں دیتی, اپنی مثال دیتی ہوں. آپ سب مجھے بآسانی دیکھ سکتے ہیں اور بہت کچھ آپ لوگ مشاہدہ بھی کر رہے ہوں گے. میں چاہتی ہوں کہ میں اپنا وزن کم کروں, اور اگر میں جو میں اکثر اپنی ان سلم دوستوں کے ساتھ کرتی ہوں کہ میرے سر پہ ہاتھ رکھ دو شاید پتلی ہو جاؤں. یہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اور سب کو ابھی آپ کو بھی ہنسی آئی میری اس بات کے اوپر, کیونکہ میں بطور عالمہ اس چیز کو فیس کرتی ہوں. آپ نماز نہیں پڑھتے, آپ روزہ نہیں رکھتے, آپ عبادت نہیں کرتے, ایک عالم کی دعا کہاں پہنچا دے گی؟ کیا تبدیلی لے آئے گی؟ کیا ٹرانسفارم کر لے گی آپ کے اندر؟ مجاہد آپ ہیں, آپ ہیں اور آپ کا معبود ہے, بیچ میں کچھ بھی نہیں ہے. اور اس کے اوپر میں آگے اسی مجلس میں ضرور ذکر کروں گی کہ اللہ کے سامنے حاضر کیسے ہوں. لہٰذا جب آپ عبادت کے لیے نماز میں پوری کانسنٹریشن کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں, آپ کا آپ کے اطراف کے ساتھ کیا ججمنٹل نہیں ہونا, کسی کے شر کو اس کے خیر پر حاوی نہیں کرنا. دوسرا مرحلہ کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ آپ ایک بہت بڑے محاذ پر جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آپ اپنے معبود سے بات کرنے والے ہیں, اور اپنے معبود سے قربت کے لیے کیا کسی کا ہاتھ سر پر آ جائے, یا پلک جھپکنے میں, یا قرآن کی ایک سورہ, یا ایک دعائے جوشن کبیر, یا ایک مشلول کا پڑھ لینا, یا ایک تسبیح کا پڑھ لینا کافی ہوگا؟ نہیں, یہ ایک مسلسل جد و جہد ہے, یہ ایک ہر روز کا کام ہے. جیسے آپ مجھے سمجھائیں گے کہ 4 مہینے کے لیے منہ بند کر لو, ٹانگیں چلا لو, پتلی ہو جاؤ گی. اگر آپ یہ 4 مہینے نہیں لگائیں گی تو آپ کیسے ہو سکتی ہیں؟ آپ سب کچھ کھاتی ہیں اور چاہتی ہیں پتلی بھی ہو جائیں. ایک سٹرگل آپ کو کم از کم 4-6 مہینے کرنی ہے تاکہ آپ اپنے آئیڈیل ویٹ تک پہنچ سکیں. اسی طرح خدا کی ذات تک پہنچنا ہے, یہ 1 یا 2 دن کا کام نہیں ہے. میری جیسی نادانی نہ کریں کہ توقع, خواہش یا ڈیزائر یہ ہے کہ بہت اچھا فگر ہو لیکن جو حرکات ہیں وہ ہفتے میں 3 ہیں. آپ نے اپنی نمازوں کو امپروو کرنا ہے. یہ ایک مجلس کا کام نہیں ہے, یہ 1 دن ہونے والی سعی نہیں ہے. اس میں تگڑ دو انسان ہمیشہ لگا رہے. اور اس کے لیے میں بطور خاص سوچ رہی تھی کہ میں آپ کو کیا ایک ایسی چیز سجیسٹ کروں کہ آپ کہیں مجھے ہر روز یا کسی ایک طریقے سے ایک ریمائنڈر آ جاتا ہے, یا پھر میرے پاس کوئی ایک گوشہ, کنارہ, کارنر, یا میرے زندگی کا ایک پورشن ایسا ہے جو مجھے اس چیز کے لیے موٹیویٹ رکھے. میں نے خود ایک سروس سبسکرائب کی ہوئی ہے جو مرجع تقلید آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی کا ہے, جو عربی, فارسی اور انگلش میں بہت اچھا ہے, اور ان کی یہ جو سروس ہے یہ بہت ایفیشنٹلی کام بھی کرتی ہے. میں نے ان کا نمبر یہاں کاؤنٹر پہ جہاں سب بیٹھے ہوتے ہیں وہاں رکھ دیا ہے, اور وہ جن موضوعات کے اوپر آپ سبسکرائب کریں وہ آپ کو اس کے اوپر جواب دیتے رہتے ہیں. تو یہ آپ کی ایک علمی سٹرگل ہے, ایک انسان کی فکری سٹرگل ہوتی ہے. وہ اپنے سوچنے کے انداز کو چینج کرنا چاہتا ہے, وہ اپنی زندگی کو بدلنا چاہتا ہے. تو آپ کے فون میں جتنی انسان اپنا فون کو ٹائم دیتا ہے اتنا تو اولاد کو بھی نہیں ملتا. لہٰذا جب آپ فون میں جائیں تو وہاں پر اگر آپ مرجع تقلید کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں, اور وہ جانتے ہوں کہ آپ نے کون سا فیلڈ یا کون سا شعبہ اپنے لیے منتخب کیا ہے, تو انشاءاللہ وہ بہتر رہے گا. اور کیوں ناصر مکارم شیرازی, یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں. آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی نے قرآن کی تفسیر, تفسیر نمونہ لکھی, اور اس تفسیر نمونہ کے اندر ایک بڑی خوبصورت بات جو انہوں نے کی, انہوں نے پورے قرآن میں سے 107 وجوہات جمع کی ہیں کہ انسان کو نماز پڑھنی چاہیے. اور وہ 107 جو ان کی وجوہات ہیں وہ بہت خوبصورت اور بہت دلکش ہیں. لہٰذا انسان جب اس سٹرگل میں, ایک تو یہ کہ آپ کسی بھی عالم مرجع کے ساتھ رابطے میں رہیں, دوسری چیز یہ کہ اس سٹرگل کے اندر آپ کو معلوم ہو کہ آپ کا دشمن کون ہے. اپنے تو آپ خود ہیں, آپ کی نیت آپ کے ساتھ ہے. دوست کی پہچان ہونا کافی نہیں ہوتی, دشمن سے آگاہ ہونا بھی ضروری ہے. اگر آپ نہیں جانتے کہ آپ کا دشمن کون ہے تو آپ کبھی بھی اپنے مقصد تک نہیں پہنچ سکتے. آپ کو پلس اور مائنس دونوں دیکھنا ہوتا ہے. آپ کو سفیدی کا بھی اندازہ ہو تو سیاہی کا بھی پتہ ہو, پھر آپ زیادہ فوکس کے ساتھ اور زیادہ توجہ کے ساتھ اس کو حاصل کر لیتے ہیں. ہم سب جانتے ہیں روز اول سے جس دن اللہ نے آدم کو عزت اور تکریم دی تھی دشمن سامنے آ گیا تھا.
इब्लीस। क़ुरान ने कहा वहुवा अदुव मुबीन, वो तुम्हारा खुला दुश्मन है। और शैतान के लिए सबसे बड़ी ख़तरनाक या खौफजदा कर लेने वाली चीज़ क्या है? नमाज। नमाज एक ऐसी चीज़ है कि शैतान की पहली कोशिश ये होती है कि नमाज पढ़ने ना दे। पढ़ने ना दे से मुराद अव्वल वक्त तो ड्रॉप हो जाए, और अगर अव्वल वक्त हो जाता निकल जाता है तो उसके बाद जितना हो सके नमाज को ताखीर में डिले करता जाए, डिले करता जाए, यहाँ तक कि नमाज छूट जाए। और फिर उसके बाद अगर कोई नमाजी बेहर तौर नमाज पढ़ने के लिए शैतान को शिकस्त देकर खड़ा हो जाता है तो आपके सारे भूले हुए काम वो आपको याद दिलाने आता है जो कुछ भूल गए हैं। और एक चीज़ जो हदीस के अंदर है, जब इंसान अपनी सोच के अंदर अपने अफकार में नमाज में मुतवज्जे होता है और शैतान उसकी कंसंट्रेशन को कहीं ब्रेक नहीं कर सकता, तो जानते हैं फिर शैतान आखिरी हरबा मोमिन के लिए क्या इस्तेमाल करता है? जो हो सकता है आप में से बहुत सोने फेस भी किया हो या उसको नज़रअंदाज कर गए हो, इग्नोर कर दिया हो कि ये कोई मामूली सी चीज़ है, शैतान आता है और उस नमाजी को किस करता है, चूमता है उसको। और जब चूमता है नमाज की हालत में, नमाज की हालत में चूमता है तो क्या होता है? उस जगह पर खुजली आती है और तवज्जो टूट जाती है। हदीस है, आता है वो मोमिन को तंग करने की इतनी कोशिश करता है कि मैं कहीं से उसकी कॉन्सेंट्रेशन को ख़त्म करूं, वो कहीं और मुतवज्जे हो जाए कुछ देर के लिए ही सही, गैर खुदा की तरफ देखे। और दूसरी चीज़, कौम बनी इसराइल, एक नौजवान था जिसने अव्वल वक्त नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद जाने की तैयारी की, अपने घर से निकला मस्जिद की तरफ गया, रास्ते में एक जगह बारिश हो रही थी और वो गिर गया, उसके कपड़े नजिस हो गए, वापस आया, उसने कपड़े चेंज किए, दूसरी दफ़ा निकला, फजर का वक्त था, नमाज निकल रही थी, लिहाजा वो दूसरी दफ़ा जब तैयार होकर आया, जैसे ही उस जगह पर पहुंचा जहां पर बारिश थी और कीचड़ थी, दोबारा गिर गया। तीसरी दफ़ा जब कपड़े चेंज करके वो उसी जगह पर आया तो उसे ये देख कर बहुत हैरत हुई, वहाँ एक इंसान पहले से मौजूद था जिसके हाथ में रोशनी थी। उसने कहा अंधेरे की वजह से बार बार गिर जाते, आओ मैं तुम्हें मस्जिद तक पहुंचा देता हूं। लिहाजा शैतान ने उस नमाजी को मस्जिद तक पहुंचाया, नमाजी खुश हुआ, कहने लगा कितना अच्छा इंसान है, इसने मेरी नमाज कामिल करने के लिए रोशनी का बंदोबस्त किया, मस्जिद पहुंचे, कहा तुम भी साथ आओ, दोनों साथ चलते हैं। तो उस शख्स ने जो रोशनी लेकर खड़ा हुआ था उसने कहा मैं नहीं आ सकता मस्जिद के अंदर। उसने वजह पूछी, क्या वजह है? तो कहने लगा क्योंकि मैं नमाज नहीं पढ़ता। नमाजी हैरान हुआ, मेरी नमाज का बंदोबस्त किया है और तुम खुद नमाज नहीं पढ़ते, क्या वजह है? तो उसने वजह बताई और कहने लगा कि मैंने खुदा को एक आखिरी सजदा किया था, उसके बाद से मैं अल्लाह के सामने झुका नहीं। नमाजी हैरान हुआ, कहने लगा तू शैतान है? उसने कहा हाँ मैं शैतान हूँ। नमाजी हैरान हुआ, कहने लगा शैतान होते हुए तूने मेरी नमाज का बंदोबस्त कर लिया? तो फिर शैतान ने सारा अहवाल सुनाया और कहने लगा कि तू अव्वल वक्त नमाज नहीं पढ़ता था, नमाज फ़ज्र नहीं पढ़ता था, जमात के लिए नहीं जाता था, आज जब तू अपने घर से नमाज के लिबास में बाहर निकला है तो मैं कीचड़ वाली जगह पर खड़ा हो गया ताकि मैं तेरे कपड़े गंदे कर दूँ, और जब तुम्हारे कपड़े ख़राब होंगे तुम वापस चले जाओगे, और जब वापस चले जाओगे तो तुम्हारी जमात निकल जाएगी। लेकिन तुमने क्या किया? एक दफ़ा फिर कोशिश की, और जब एक दफ़ा फिर कोशिश की, गौर से सुने, स्ट्रगल आपकी अल्लाह के नज़दीक कितनी अजीज़ है, कितनी ऐसी चीज़ें हमें मोटिवेट करती हैं कि हम दिलो जान से अपने सारे उमूर को छोड़कर अल्लाह की जानिब रागिब रहें। शैतान कहता है कि जब तुमने कपड़े चेंज किए और तुम दोबारा मस्जिद की जानिब आने लगे तो उस वक्त अल्लाह ने अर्श से ज़मीन पर मलाइका को भेजा और कहा कि मैंने इस शख्स के और इसके अहलो आयाल के तमाम गुज़श्ता और आइंदा गुनाहों को माफ़ कर दिया। कहता है कि जब मैंने ये देखा कि तुम्हारा मस्जिद में ना जाना इतना मुश्किल शैतान के लिए मुश्किल था, लिहाजा मैंने दोबारा गिराया कि कम से कम इसको तो कुछ हासिल ना हो, लिहाजा मैंने तुम्हें दोबारा गिराया, तुम पलट कर आए और एक दफ़ा फिर तुमने वही कोशिश की, और जब तुमने दोबारा वही कोशिश की तो अल्लाह की तरफ से फरिश्ते ने ये निदा दी और कहा कि हमने इस शख्स के अहलो आयाल, इसके ख़ानदान सब को माफ़ किया, और जो इसके गुज़श्तगान मरहूमीन थे और आइंदा आने वाली नस्लें थी उन सब के लिए हमने मग़फ़िरत को रखा।
वो कहता है शैतान कि जब मैंने ये देखा, मैंने सोचा अब तीसरी दफ़ा ये कहीं गिर ना जाए, अगर ये गिर गया तो हो सकता है खुदा पूरे शहर को माफ़ कर दे, इतनी बड़ी माफ़ी से बेहतर है कि ये अब नमाज के लिए चला जाए। देखिए नमाजी अपनी जगह मोहतरम है, लेकिन नमाज के लिए कोशिश करने वाला और नमाज की जानिब जिहाद करने वाला वो खुदा के नज़दीक ज़्यादा अजीज़ और मोहतरम है। यही वजह है कि जब अल्लामा तबातबाई, आप सब जानते होंगे साहिब मीज़ान हैं, तफसीर अल मीज़ान, जिस तफसीर के बारे में ये कहा जाता है कि ये एक इल्हामी तफसीर है, ये किसी बंदे या बशर की नहीं है, खुदा ने किसी के दिल में ऐसा इल्म उतारा कि उसने इस तफसीर का हक अदा किया है। वो तफसीर है अल्लामा तबातबाई की लिखी हुई। उनसे जब पूछा गया, कहा गया कि बताइए नमाज में अफजल तरीन अमल क्या है, तो आपने तीन दफ़ा एक ही लफ्ज़ बोला, फरमाया तवज्जो तवज्जो तवज्जो। नमाज में अव्वल व आखिर जो चीज़ चाहिए वो इसके सिवा कुछ भी नहीं है। इंसान तवज्जो से रहे, तवज्जो से रहे और तवज्जो करता रहे। इसीलिए मुस्तहब है कि नमाजी जब नमाज के लिए खड़ा हो तो उस वक्त खुदा से दुआ करे और कहे इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन। मतलब क्या है इन्ना सलाती, मेरी नमाज, व नुसुकी मेरी दुआ, व हयाती और मेरी ज़िंदगी, व ममाती और मेरा मर जाना, सब कुछ दो जहानों के पालने वाले के लिए है। और फिर उसके बाद खुदा के सामने जब हाजिर हो तो देखिए हम बतौर आबिद अल्लाह के सामने हाजिर होते हैं। जब नमाज पढ़ना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपकी नमाज वाक़ेतन वैसी हो जैसे जैसी नमाज क़यामत में या बरज़ख में निजात दिला सकती है, तो ऐसे नमाजी बने जो अल्लाह के सामने आबिद बनकर नहीं गुनाहगार बनकर आता है और अल्लाह से ये कहता है अंतल मुहसिन व अनल मसीह, ए परवरदिगार तू एहसान करने वाला है और मैं गुनाहगार हूँ। एक छोटा सा जुमला है जो आपको आपका स्टेट या आपकी पोजीशन खुदा के सामने वाज़ह करता है कि तुम कौन हो और किसके सामने जाकर खड़े हो रहे हो। और जब इंसान इस चीज़ को अदा करे, अपने जहन को अपने अफकार को तैयार करे, तो हम सब जानते हैं कि नमाज का सबसे पहला अमल वुज़ू है। वुज़ू क्या चीज़ है? अपने वजूद को, अपनी रूह को और अपने ज़ाहिर और बातिन को पाक करना। और वुज़ू के अंदर कुछ मुस्तहब्बात वुज़ू हैं, कुछ वाजिबात वुज़ू हैं। अगर वुज़ू नहीं है नमाज नहीं है। और वुज़ू हमें पैगाम क्या देती है? हम सब जानते हैं तन्हा दीन इस्लाम वो दीन है जो कहता है कि अन्नज़ाफ़तु निस्फ़ुल ईमान, सफाई आधा ईमान है। मैं और आप इस लिहाज से इस रिवायत से ज़्यादा करीब हो जाते हैं क्योंकि हम पंजतन के मानने वाले हैं। और अल्लाह ने पंजतन को इख्तिसास क्या दिया है, उनको अल्लाह ने क्या इम्तियाज़ दिया है, उनकी फजीलत क्या है? वो आयत जो मैं और आप बारहा उनकी फजीलत में पढ़ते हैं, जब चादर किस्सा के नीचे आए तो अल्लाह ने क्या कहा, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स। अल्लाह क्या चाहता है कि इनसे हर नजासत दूर कर दी जाए। नमाज पढ़ने से पहले आपसे भी कहा जाता है हर नापाकी दूर कर दो, वुजू करो, पाक हो जाओ, साफ हो जाओ। और इसीलिए वुजू में है कि अपने दहन में पानी डालो, कुल्ली करो। रसूल अल्लाह हर नमाज से पहले मिसवाक फरमाते थे और आप जानते हैं कुछ अफराद ऐसे थे जो मिसवाक नहीं करते थे, तो रसूल अल्लाह ने उनसे हैरान होकर पूछा और कहा मेरे उम्मती हो और अपने दांत साफ नहीं करते। हैरत हुई थी रसूल अल्लाह को, सफाई कितनी ज़्यादा गिरा कदर है। और दूसरी जगह इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम फरमाते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व जिब्रील। आप फरमाते हैं कि मोमिन के लिए सबसे ज़्यादा गवारा है कि वो अपने दहन को पाक रखे। और वुज़ू के अंदर गर्चे मुस्तहब है मुंह के अंदर पानी डालना, लेकिन इस फ़ेल को अंजाम दे। पूछा क्यों? फरमाया क्यों कि जो तुम्हारा मुंह है, जो तुम्हारा हलक है, ये कुरान की गुज़रगाह है और इसका नूरानी होना ज़रूरी है, इसका पाक होना ज़रूरी है। और फिर जब वुज़ू इंसान कर लेता है, मैं एक बात मुख्तसर सी बताती चलूँ कि हमें इस्लाम इबादत से पहले, आप कोई भी बड़ा दिन उठा लें
हर बड़े दिन की जब बड़े दिन के अमाल देखते हैं तो अमल अमाल में सबसे एक चीज़ जो कॉमन है और हर हर दिन होती है वो है गुस्ल, पाक रहना, साफ़ रहना, इसमें कोई शक नहीं। यहाँ तक कि एक दफ़ा मेरे मौला ने अफराद से, लोगों से, मजमे से कहा कि खुदा के नज़दीक हर कोई पसंदीदा है सिवाय कादूरा के, कादूरा से के। पूछा या रसूल अल्लाह कादूरा क्या है, तो आपने फरमाया कादूरा वो है जिससे बदबू आती हो, खुदा उसे जन्नत में नहीं डालेगा। जिससे बदबू आती हो खुदा उसे जन्नत में नहीं डालेगा। लोगों ने कहा या नबी अल्लाह बदबू आने पे जन्नत हराम हो जाएगी, इतनी छोटी सी बात पर खुदा जन्नत में जाने नहीं देता। क्या मेरे नबी ने जवाब दिया, देखिए क्या हमें सोचने के लिए अंदाज़ बताया जाता है। फरमाया इसलिए नहीं कि उसके बदन से बदबू आती, इसलिए क्योंकि उसकी बदबू की वजह से दूसरों को तकलीफ़ होती है, क्योंकि दूसरे तकलीफ़ उठाते हैं इसलिए उसे कादूरा कहा गया कि वो दूसरों की तकलीफ़ का बायस है। और फिर जब वुज़ू अंजाम दे दे तो इंसान आकर खड़ा होता है महल्ले इबादत, जिसे आप जाए नमाज कहें या महल्ले इबादत कहें या मेहराब इबादत कहें या जो भी नाम दे दें, जो जाए नमाज के लिए एक बाकायदा इस्तिलाही नाम दिया गया है वो है मेहराब इबादत। मेहराब इबादत क्या है? मेहराब कहते हैं वो जगह जहाँ जंग की जाती है, जहाँ लड़ाई होती है। अल्लाह इबादत के लिए जब बुलाता है तो कहाँ खड़ा करता है? जंग की जगह पर। क्यों यहाँ खड़ा करता है, क्यों कहता है कि ये जंग करने की जगह है? क्योंकि यहाँ पर सबसे बड़ा दुश्मन अपने सबसे बड़े दुश्मन से मद्द मुकाबिल आएगा, खड़ा होगा। और इसीलिए नमाज का आगाज़ जो है वो तकबीरतुल अहराम के साथ है। आज भी आप जानते हैं कि मुसलमानों के सामने जब कोई दुश्मन आता है तो वो तकबीरतुल अहराम अल्लाहु अकबर कह के उसके ऊपर हमला करते हैं। लिहाजा जब मुसल्ली नमाज गुजार मेहराब इबादत में खड़ा हो तो वो उस वक्त तकबीरतुल अहराम कहे। तकबीरतुल अहराम क्या है? नियत करे, नियत करे और कहे अल्लाहु अकबर। अगर आप थोड़ा सा इस चीज़ को देखें कि तकबीरतुल अहराम कितनी दफ़ा कहनी चाहिए है, तो हमें जो हदीस रिवायात और सुन्नत अइम्मा में मिलता है वो ये कि एक दफ़ा तो तकबीर बावाज़े बुलंद कहते हैं, और दो कई मकामात ऐसे हैं जहाँ पर अहले बैत ने तीन दफ़ा तकबीरें कही हैं। कुछ मकामात कम ही सही, लेकिन ऐसे भी हैं जहाँ सात दफ़ा तकबीरें कही हैं। ये तकबीर करती क्या है? जो आपका और मेरा जिहाद है या हमारा जो मकसद है कि हम सही नमाज पढ़ें, वो अगर आपने तकबीरतुल अहराम के वक्त अपनी तवज्जो इस जानिब मबजूल कर ली कि आप बतौर मसीह गुनाहकार मासीयतकार अपने मुहसिन अपने माबूद के सामने खड़े हैं और उस माबूद को अल्लाह अकबर अल्लाह सबसे बड़ा है कहकर पुकारना चाहते हैं, और उस पहले लम्हे के अंदर अगर कंसंट्रेशन नहीं हो पाती तो यकीन जानिए पूरी नमाज जो है वो टूटी फूटी रहेगी। और ये तकबीरतुल अहराम किस लिए है? हदीस है, और अगर आप में से कोई किताबों का पढ़ने वाला शौकीन है तो इललुश्शराय के नाम से एक बहुत खूबसूरत किताब है, आप उसे ज़रूर मुतालिया करें। उसके अंदर असबाब नमाज पूरा एक चैप्टर मौजूद है, उसके अंदर और बहुत सारी आपको चीज़ें मिलेंगी। इललुश्शराय की रिवायत है कि जब कोई नमाज पढ़ने वाला एक दफ़ा कहता है अल्लाहु अकबर और उसकी वो तकबीर खुदा के सामने आती है, तो खुदा अपने और बंदे के सामने हिजाब हटा देता है, पर्दे हटा देता है। और जब मुसल्ली दूसरी दफ़ा कहता है अल्लाहु अकबर तो वो दूसरा हिजाब भी हटा देता है। यहाँ तक के जब सात दफ़ा कोई मुसल्ली नमाज पढ़ने वाला कहता है अल्लाहु अकबर कि तू सबसे बड़ा है, तो खुदा जवाब में कहता है अब मुझे अपना माबूद इलाह कहकर पुकार, मैं अब तेरे नज़दीक तेरी शहरग में आ गया हूँ, तेरे वजूद का हिस्सा बन गया, अब कोई फासला बाकी नहीं रहा। सात हिजाबात
हटा दिए गए हैं। लिहाजा आगाज़ नमाज जो है अल्लाहु अकबर, वो आपके खुशू और खुशू का पॉइंट है, जहाँ से आपने अपने इखलास को, अपनी नीयत को और अपनी तवज्जुहात को और अपने अफकार को समेट देना है। और आपने जब खड़ा होना है तो अपने आप से इतना कहना है, अंतल मुहसिन व अनल मसीह, ए परवरदिगार तू एहसान करने वाला, मैं गुनाहगार और मैं गुनाहगार तेरी ज़ात की याद में तेरी किबरियाई का इकरार करते हुए खड़ी होती हूँ। और यही वजह है कि पूरी नमाज जिसके पूरी नमाज के अंदर जो चीज़ सबसे ज़्यादा रिपीट होती है, तकरार होती है, बार बार होती है, वो अल्लाह अकबर है, वो अल्लाह अकबर है, अल्लाह की किबरियाई है। क़ुरान हमें, नमाज हमें ये तालीम दे रही है, उठते बैठते अल्लाह की किबरियाई का ज़िक्र करो, अल्लाह की अज़मत का ज़िक्र करो। अगर बैठ रहे हो तो अल्लाह अकबर, अगर खड़े हो रहे हो तो अल्लाह अकबर। दिलों पर मुझे हाथ रख कर बताइए, वो हिजाब हटाने के कितने मौक़े देता है, वो कितनी दफ़ा हमें ये मौका फराहम करता है कि हम हिजाब हटाएं और उसके सामने वैसे हाजिर हो जाएं जैसा कि वो चाहता है। और उससे ज़्यादा एक कदम अगर इंसान आगे जाए और देखे कि हमारे पास बतौर आज़ादार क्या तोहफ़ा मौजूद है। तारीख गवाह है कि जब वाक़े करबला के बाद मेरे मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन पलट कर मुसाफिर बनकर करबला से आए हैं, तो आपने करबला से निकलते हुए एक मुट्ठी खाक कब्रे हुसैन से उठाई थी, और जब भी नमाज पढ़ते तो उस बेहतरीन खाक के ऊपर, क्योंकि सजदा खाक पर है, सजदा मिट्टी पर ही करना है, जब मिट्टी पर ही करना है तो क्यों ना अफजल तरीन खाक पर की जाए। लिहाजा उस अफजल तरीन खाक को आपने अपने हमराह रखा और हमेशा उसके ऊपर सजदा करते, यहाँ तक कि ये आज़ादारान की और हक पर चलने वालों की आदत, सीरत और निशानी बन गई। आज भी जब कोई करबला का आज़ादार या हुसैन का गमख्वार नमाज पढ़ता है तो उस खाक के शिफा को सामने रखता है। मैं और आप खुश नसीब हैं कि हमारी नमाज में साथ खाक शिफा का है। ये ऐसी चीज़ है, खाक शिफा का साथ क्या है, आप अगर इस बात की अहमियत को समझें। मैंने अभी नमाज शुरू नहीं की, मैं सिर्फ तकबीरतुल अहराम को ज़िक्र कर रही हूँ। आप अगर सिर्फ इस बात को समझें कि आपके सामने कौन सी खाक है जिस पर आप सजदा करने वाले हैं, कैसे हो सकता है इंसान के लिए अल्लाह की जानिब मुतवज्जे होना दुश्वार हो जाए। ये खाक क्या है, खाक शिफा की खासियत क्या है, खाक शिफा दूसरों से अफजल किस तरह हो जाती है, और ये अपनी फजीलत को किस तरह साबित करती है, हमारे लिए किस तरह वाज़े होगा कि ये अफजल है। खाक शिफा की खासियत ये है कि वो खुद तस्बीह करती है, वो खुद कलाम करती है, वो खुद खुदा का जिक्र करती है, वो खुद अल्लाह की याद में रहती है। इसीलिए खाक है खाक, लेकिन वो जिक्र खुदा उसे शिफा बनाता है, उसके अंदर शिफा रखा है। इसीलिए खाक शिफा को दवा नहीं कहा जाता। दवा क्या चीज़ है, जिसको करो और हमारा जिक्र एक है, उसका जिक्र कैसा है, हदीस है बेशुमार, आपने बारहा सुन रखी होंगी, सिर्फ याद दहानी के तौर पर बताती चलूं कि खाक शिफा का जिक्र ये होता है कि जब एक दफ़ा खाक शिफा कहे सुबहान अल्लाह, जो मैं और आप भी कहते हैं, तो खुदा उसे मंजा अबिल हसना फलहू अशराम साला, खुदा यही कहता है, मोमिन जब एक नेकी करता है तो खुदा उसे 10 बराबर अपने पास लिखता है। लेकिन जब खाक शिफा कहे सुबहान अल्लाह तो खुदा उसे किस तरह लिखता है, 70 गुना कर देता है। उसकी तस्बीह और है, मेरी और आपकी तस्बीह और है। वो खाक शिफा की दूसरी खासियत, पहली ये कि खाक शिफा ख़ुद तस्बीह करती है, उस पर जब तस्बीह की जाए, जो हम लोग खाक शिफा बतौर तस्बीह अपने साथ भी रखते हैं, तो उसके ऊपर जब तस्बीह की जाती है तो हमारा ये इरादा और नीयत होती है, हमारा ये इंटेंशन होता है कि अगर हम खाक शिफा पर तस्बीह करेंगे तो हमारी तस्बीह कबूल होगी। ऐसा नहीं है कि हम कुछ इजाफा कर रहे हैं, बल्कि खाक शिफा हमारी तस्बीह में इजाफे का सबब है। हम जो तस्बीह कर रहे हैं वो 10 है, खाक शिफा जो तस्बीह कर रही है वो 70 है। लिहाजा खाक शिफा का हमारे ऊपर एहसान है, खाक शिफा हमारे लिए सपोर्टिव है। दूसरी चीज़ जो खाक करबला करती है,
जब खाके करबला को अल्लाह के सामने इबादत में पेश किया जाता है, चाहे वो ज़िक्र है, चाहे वो तस्बीह है, चाहे वो किसी दूसरी सूरत में क्यों ना हो, या किसी बीमार को एक चुटकी खिलाने के लिए क्यों ना हो, तो वो खाक अल्लाह और बंदे के दरमियान हिजाबात को हटा देती है, पर्दे चाक कर देती है। ये खाक शिफा का इम्तियाज़ है, ये खाक शिफा की अजमत है कि जब उसके सामने कोई बंदा अल्लाह से कोई सवाल करता है तो माबूद और अब्द के दरमियान कोई दूसरा पर्दा बाकी नहीं रहता। लिहाजा कहाँ एक मुसल्ली जो अपनी खालिस नियत के साथ इबादत के लिए खड़ा है, जो तकबीरतुल अहराम कह रहा है, और कहाँ ऐसा नमाज पढ़ने वाला कि जिसके सामने खाक शिफा भी है। आप बतौर आज़ादार, आपकी नमाज़ों का आलम और होना चाहिए, आपकी नमाज़ों की रिफ़त और होनी चाहिए। हम जो नमाज़ें अंजाम दे रहे हैं वो अहले बैत की नमाज़ों के साथ जब शामिल हो जाती है, उसके साथ जो हलू हो जाती है, तो यकीनी सी बात है उसका मेयार और दर्जे पर जाता है। और फिर तीसरी चीज़ जो बतौर अव्वल वक्त नमाज पढ़ने की सही में शामिल करने की ज़रूरत है, वह है अव्वल वक्त नमाज। अव्वल वक्त नमाज क्या करती है? नमाज पढ़ते हैं, मैंने आपके सामने शुरू में जो आयात तिलावत की कि खुदा को नहीं पसंद कि कोई इंसान मुसल्ली सुस्ती और काहली के साथ नमाज पढ़े। और जब इंसान अव्वल वक्त नमाज पढ़े तो क्या होता है? और अरफा आप सब जानते होंगे, रजब अली खयात बहुत मशहूर और मारूफ नाम है, आरिफ गुजरे हैं, आरिफ उसको कहा जाता है जिसे कशफ व शुहूद हासिल होता है, जिसे खुदा ने अपनी हिकमत उसके दिल में उतार रखी है। जैसे जनाब लुक़मान हकीम थे, आरिफ थे, अल्लाह ने उन्हें पैगंबर या नबी नहीं बनाया था, लेकिन खुदा की मोहब्बत ने उनके दिल के अंदर अल्लाह की हिकमत को जगा दी। इसी तरह कहते हैं कि जो अरफा हैं, आरिफीन हैं, वो कहते हैं अगर अव्वल वक्त कोई इंसान नमाज पढ़े, अगर अव्वल वक्त कोई इंसान नमाज पढ़े और उससे करामात सरजत ना हो, जैसे हमारी ज़बान में मौजज़े कहते हैं, अगर उससे करामात सरजत ना हो तो वो हमें लानत करे। अव्वल वक्त नमाज का इम्पैक्ट ही और है, उसकी तासीर ही और है, उसका असर ही मुख्तलिफ है। अव्वल वक्त नमाज पढ़ने वाला यकीनन अपने अंदर करामात रखता है, और यही वजह है कि उरफा साहिबान इरफान ये कहते हैं कि ताक़ीबात और नवाफिल पढ़ने से बेहतर यह है कि नमाज को अव्वल वक्त लाने की कोशिश की जाए। हम अक्सर सुनते हैं कि ऐसा होता है कि इंसान कहता है कि मुझे क्योंकि बहुत लंबी दुआएं पढ़नी होती हैं नमाज के बाद, और मैं दुआएं पढ़ने के लिए जो मेरा टाइम निकलता है वो ज़रा देर से निकलता है, इसलिए अव्वल वक्त को छोड़ दिया जाता है। अगर आप अपनी नमाज को मुअस्सर करना चाहते हैं और उस नमाज की तासीर वाक़ेतन बढ़ाना चाहते हैं और उसका असर अपनी ज़िंदगी में देखना चाहते हैं, तो जो आपकी चार या दो रकत या तीन रकत नमाज है, अव्वल वक्त वाजिब अदा करें। मुस्तहब्बात के लिए बेशक वक्त निकालें, लेकिन अव्वल वक्त नमाज जो है वो इंसान के अंदर करामात ला सकती है, उसके ताक़ीबात से बेहतर है कि वो अव्वल वक्त नमाज पढ़े। इसीलिए रसूलल्लाह फरमाते हैं कि हर इंसान जब नमाज पढ़ता है तो उसकी नमाज मुजस्सम हो जाती है, जिस्म की शक्ल इख्तियार कर लेती है। और वो मुजस्सम नमाज जो एक जिस्म की शक्ल में खुदा के सामने हाजिर होती है, तो अगर वो अव्वल वक्त नमाज होगी तो ऐसी नमाज नूर की शक्ल में सफ़ेद खुदा के सामने पहुंचती है, और जब वो खुदा के सामने अव्वल वक्त नमाज पहुंचती है तो अल्लाह से कहती है, परवरदिगार तेरे इस मुसल्ली ने मेरी हिफाजत की, तू इसकी हिफाजत करना। लिहाजा खुदा उस नमाज गुजार से कहता है, तूने मेरी नमाज की हिफाजत की, मैं तेरी हिफाजत करूँगा। और इसी तरह दूसरा हिस्सा है कि जब कोई नमाज बर वक्त नहीं पढ़ी जाती, कसालत और सुस्ती के साथ पढ़ी जाती है, तो ऐसी नमाज सियाह तारीक हो जाती है, और वो इसी तरह मुजस्सम होकर खुदा के सामने जाती है, और देर से पढ़ी हुई नमाज अल्लाह के सामने शिकायत करती है और कहती है कि परवरदिगार इस बंदे ने मेरी हिफाजत नहीं की, लिहाजा तू भी इसके ऊपर से अपनी रहमत का हाथ उठा ले। अव्वल वक्त नमाज
اور دیر سے پڑھی ہوئی نماز کے اندر فرق ہے، اس فرق کو سمجھنا ضروری ہے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ دوسری جگہ حدیث ملتی ہے کہ شیطان کا سب سے بڑا خوف یہ ہوتا ہے کہ نماز پڑھنے والا اول وقت نماز نہ پڑھے، اور اگر وہ اس چیز میں کامیاب ہو جائے تو اس کا دوسرا بڑا خوف یہ ہوتا ہے کہ وہ نماز نہ پڑھے۔ اور جب، حیرت کی بات کیا ہے، حدیث ہے، فرماتے ہیں کہ جب کوئی شخص نماز پڑھنے سے، اول وقت نماز پڑھنے سے باز رہ جاتا ہے، یعنی دیر سے نماز پڑھنے لگتا ہے، تو شیطان کہتا ہے اب میں اس سے گناہ کروا سکتا ہوں، اب میں اسے اپنے ساتھ، گناہ کروانا کیا ہوتا ہے، ہم سب جانتے ہیں گناہ کوئی عمل نہیں ہے، گناہ جہنم کی جانب چلنا ہے۔ شیطان کا ہمارے ساتھ صرف ایک ہی غصہ ہے، وہ یہ ہے کہ آدم جنت میں جائے اور میں جہنم میں جاؤں، لہٰذا میں اولاد آدم کو اپنے ساتھ جہنم میں لے کر جاؤں گا۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس بنیاد پر شیطان کوشش کرتا ہے کہ پہلے تو نماز اول وقت ڈراپ ہو جائے، اور جب ڈراپ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اب میں اس سے کسی بھی طرح کا گناہ کر سکتا ہوں۔ عقل حیران ہوتی ہے کہ اول وقت نماز پڑھنے والے کو میرے اور آپ کے نبی کس طرح سے اپنی جزائے خیر کے قریب لاتے ہیں۔ فرماتے ہیں جو شخص اول وقت نماز پڑھے میں اس کا ضامن بن جاتا ہوں، میں اس کی ضمانت کرتا ہوں۔ کس چیز کی ضمانت؟ نبی فرماتے ہیں، فرمایا پہلی ضمانت میں دیتا ہوں، آسان الفاظ میں کہوں تو رسول اللہ کہتے ہیں تم نماز اول وقت پڑھو، میں ضمانت دیتا ہوں کہ تمہاری دنیا میں کوئی رنج کوئی غم نہیں ہوگا، تم نماز اول وقت پڑھو۔ رحمت للعالمین ضمانت دیتے ہیں کہ تمہیں نار جہنم سے آزاد کر دیا جائے گا، تم نماز اول وقت پڑھو۔ رحمت للعالمین اس بات کی ضمانت دیتے ہیں کہ تمہاری برزخ کو نورانی اور کشادہ کر دیا جائے۔ یا علی یا علی اللہ بس یہ ضمانت خود اپنی جگہ اس بات کی گواہی ہے کہ کس طرح سے نماز اول وقت میری اور آپ کی دنیا کو سنوارتی ہے، آخرت کو سنوارتی ہے، محشر کو سنوارتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ رسول کریم فرماتے ہیں جو شخص نماز اول وقت پڑھتا ہے وہ میری شفاعت کا حامل ہوگا، اور جس نے نماز کے ساتھ کوتاہی کی وہ میری شفاعت سے محروم رہے گا۔ اور یہی وجہ دوسری جگہ امام حسن عسکری فرماتے ہیں کہ جو شخص نماز اول وقت پڑھتا ہے جنت اس کے لیے مباح ہو جاتی ہے۔ جنت مباح ہونا جانتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی جنت اس کا حق بن جاتا ہے، جنت میں اس کے لیے جانا لازمی ہو جاتا ہے، جنت اس کے لیے ایک ایسی چیز ہو جاتی ہے کہ جو اس کے وجود کا لازمہ ہے، جس کو اگر وہ نہ کرے تو اس کے بغیر اس کی زندگی کامل نہیں ہے۔ جس طرح پانی پینا مباح ہے، پیاس لگتی ہے، ضرورت ہے، اگر یہ چیز لے لی جائے زندگی سے تو زندگی نہیں ہوگی، ممکن نہیں ہے۔ ہمارا یہ حق ہے کہ ہم ان بنیادی چیزوں کے ساتھ رہیں۔ لہٰذا جنت بھی جو ہے وہ مومن کے لیے مباح کر دی جاتی ہے۔ اور اس کے بعد میرے نبی کیا فرماتے ہیں کہ جو شخص اول وقت نماز پڑھنے والا ہوگا اس کا چہرہ قیامت کے دن نور کے ساتھ ہوگا، اور اس کے ہمراہ اس کی نماز اس کے لیے برہان اور حجت ہوگی، اس کے لیے برہان اور حجت ہوگی کہ وہ نماز خود ہر ایک کو۔ برہان اور حجت ہونا کیا ہے؟ قیامت میں ہم جانتے ہیں انسان کے لیے سخت ترین مراحل ہوں گے، ان مراحل میں سے پہلا مرحلہ کیا ہے؟ جہاں میزان ہوگا، ایک ترازو کے اندر ہمارے حسنات، دوسرے کے اندر ہمارے سیئات رکھے ہوئے ہوں گے، اور اس کے اندر اس بات کو دیکھا جائے گا کہ نیکیاں زیادہ ہیں یا سیئات کم ہیں، اور جب اس بات کو دیکھ لیا جائے گا تو اس کے بعد دوسرے مرحلے پر انسان جائے گا، جہاں پر اعراف، لوگوں کے ایمان کی پہچان کی جائے گی، اور پھر اس کے بعد پل صراط اور باقی منازل ہیں۔ ہر منزل پر انسان کیا ہوگا؟ جواب دہ۔
और उससे क्या किया जाएगा? सवाल। और जब उससे सवाल होगा और उसने जवाब देना होगा तो उसको क्या चाहिए? कोई दलील, कोई बुरहान, कोई गवाह, कोई साथी, कोई हमदर्द, जो उसकी नेकी के लिए दलील बन जाए, हुज्जत बन जाए। लिहाजा कयामत वाले दिन नमाज ऐसा नूर है जो बुरहान बनकर आएगा। और दूसरा हिस्सा इसी हदीस का सुना दूँ, फरमाया मेरे नबी ने, जो शख्स नमाज अव्वल वक्त नहीं पढ़ता होगा वो फिरौन और हामान के साथ मशहूर किया जाएगा। फ़र्क है। मैं नहीं कहती तारिकुस्सलात, नमाज छोड़ देने वाले के लिए, मैं कहती हूँ वो शख्स के जो नमाज के ऊपर अपनी तमाम तर तवज्जुहात नहीं रखता। लिहाजा मैं जानती हूँ हम सब की यही नीयत है कि हम अपनी कमज़ोरियों के ऊपर जितना हो सके उसको इम्प्रूव कर सकें, बेहतर कर सकें, उनके ऊपर नेकियों का गलबा हो। तो उसमें सबसे बड़ी हमारी इबादत का जो खला है वो ये कि हमारी वाजिब नमाज वैसे नहीं होती जैसी होनी चाहिए है, और उसके लिए तवज्जो के लिए लाजमी है कि नमाज अव्वल वक्त पढ़ी जाए, तवज्जो के लिए लाजमी है कि तकबीरतुल अहराम पढ़ी जाए, तवज्जो के लिए लाजमी है कि शैतान को मात दी जाए, उससे आगाह रहें, आशना रहें कि वो बार बार कोशिश करता है। अल्लामा अमीनी का बहुत खूबसूरत जुमला है, वो कहते हैं कि जब वक्त नमाज आता है तो शैतान हमसे कहता है कि नमाज से कहो काम है। बार बार शैतान ये कहता है, नमाज से कहो अभी ये करना है, नमाज से कहो अभी वो करना है, और बहुत सारे काम याद दिलाता है। वो क्या कहते हैं? ऐसा ना करो, नमाज से ना कहो काम है, काम से कहो नमाज है। अपने काम के लिए एक उज्र पेश करो, उससे एक्सक्यूज़ करो और अपनी नमाज की जानिब आओ। और तीसरी चीज़, जो जितने भी नमाज से पहले के मुकदमात जिसमें सफाई, पाकी और तहारत है, इसको अंजाम दें। और फिर उसके बाद आखिरी बात यही मैंने आपके गोश गुजार की कि जजमेंटल ना रहें। अगर कोई इंसान हमारे आसपास कोई भी नेकी कर रहा है तो उसकी उस नेकी पर नज़र रखें, क्योंकि अहले बैत दूसरों की नेकियों पर नज़र रखते हैं, उनको उनकी खामियों के साथ जज नहीं करते। रसूल अल्लाह फरमाते हैं, जितना बड़ा गुनाहगार क्यों ना हो, अगर वो नमाजी है तो उसकी नमाज उसके गुनाहों पर गलबा पा जाएगी और वो पाक हो जाएगा। आज का दिन ये बात समझने के लिए सबसे बेहतरीन है, क्योंकि ये दिन है जनाब हुर इब्ने रियाही का। आपने बारहा जनाब हुर का नाम सुना होगा और सोचा भी होगा कि क्या हुआ कि हुर को इतनी बड़ी निजात मिली और उन्होंने क्या खूब फैसला किया। तारीख़ गवाह है, जब सैयद शहदा का काफिला सुए कूफा रवाना था तो रास्ते में मेरे मौला का काफिला रोकने के लिए जो शख्स आया था वो हुर इब्ने रियाही था। उसने इमाम को कूफा जाने से रोका, इमाम ने दूसरा रास्ता लिया। दूसरी दफ़ा आया, उसने हुर ने इमाम का रास्ता रोका, और जब उसने इमाम का रास्ता रोका इमाम गज़बनाक हुए और मेरे मौला ने एक जुमला कहा हुर को। आपने फरमाया गुस्से की हालत में कि तेरी माँ तेरे सोग में रोए। मौला ने जब ये कहा तो हुर ने क्या जवाब दिया? कहा, ए हुसैन, जैसा आपने मुझे कहा है मैं भी आपको वैसा कह सकता हूँ, लेकिन क्या करूँ, आपकी माँ जहरा है, आपकी माँ सैयदतुन्निसा है। हुर की निजात हुब्बे फ़ातिमतुज़्ज़हरा में थी। ये बात याद रखिए, इस बात को अपने बच्चों में तालीम दीजिए। यही वजह है कि इमाम हुसैन ने बार बार जनाब हुर के सामने उनकी माँ को दुआ दी थी। वो कनीज थी, वो मुहिब्बा थी जनाब सैयदा की, और उसने ये तालीम दे रखी थी कि जहरा का घराना, जहरा का ख़ानदान और उनकी आल क्या है और उनका एहतराम कैसा है और उनका हक हमारी गर्दन पर कितना बड़ा है। न जाने हम में से कितने ऐसे होंगे जो उस हुर की माँ की तरह अपने बच्चों को ये तालीम देते हैं कि अहले बैत क्या है। आप जब अपने बच्चों से अहले बैत का ज़िक्र करते हैं, बिलखुसूस इन अय्याम में
जब घरों को पलट कर जाते हैं और ये सोचते हैं कि हम इन्हें बताएं या ना बताएं, क्या क्या मजलिस में हुआ, क्या बयान किया, क्या नहीं किया गया, आपके मुंह से अहले बैत से मुतअल्लिक निकला हुआ एक एक लफ्ज़ कीमती है। अगर हुर को उसकी माँ ने ना बताया होता तो कभी भी आज हुर का नाम इतनी इज्जत के साथ ना लिया जाता। ये एक माँ का कमाल था, ये एक माँ की तरबियत थी, ये एक माँ का सिखाना था कि हुर गुनाहों के दलदल के अंदर से निकलकर हुसैनी बन गए। यहाँ तक कि यह काफिला सजा सरजमीने करबला में दूसरी जानब शब आशूर। रिवायत कहती है कि यजीदी फ़ौज के 12 सिपाह सालार थे, 12 हिस्से बनाए गए थे फ़ौज के लश्कर के, और तमाम कमांडर्स को सिपाह सालारों को जमा किया गया और कहा गया कि कल जो हमें अपनी जंग की स्ट्रेटजी है वो बनानी है, सब बैठें। आप जानते हैं लश्कर सजने से पहले तमाम स्ट्रेटजीज़ बना ली जाती हैं, किसने कब हमला करना है। जब ये मीटिंग ख़त्म हुई तो कहते हैं कि उमर इब्ने साद ने एक कहकहा लगाया और कहने लगा, कल ज़्यादा देर नहीं लगेगी हमें लश्कर हुसैन को मिटा देने में। इस जुमले ने काम कर दिया। हुर ने सवाल किया उमर इब्ने साद से, क्या वाकई में तू रसूल के नवासे को मार देगा, तू वाकई में उन्हें ख़त्म कर देगा? तो क्या जवाब दिया? तारीख ने लिखा कि इसने बड़े गुरूर के साथ, घमंड के साथ कहा, कल तू कटते हुए शाने देखेगा, उड़ते हुए सर देखेगा। एक लहजे के लिए यहाँ ठहर जाएं और अपने आप को हुर की जगह रख कर सोचें, जहाँ मुझे ये श्योरिटी हो, मुझे ये यकीन हो मैं बच जाऊँगा, मुझे कुछ नहीं होगा। जंग का नतीजा तो सारी स्ट्रेटजी बनाने के बाद यही निकला था ना कि यजीद की फ़ौज जो है वो बड़ी आसानी से जीत जाएगी और मेरे मद्दे मुकाबिल जो है वो पसपा हो जाएगा, तो गुनाहगार या दिल का अंधा खुश हो जाता है, लेकिन जिसकी माँ ने उसको हुब्बे अहले बैत दे रखी हो उसने क्या कहा? उसने कहा कि मैं अपने आप को जन्नत और जहन्नम के दरमियान देखता। हुर वो कमांडर थे जिसके होने पर यजीदियों को नाज था, यही वजह थी कि इमाम हुसैन का रास्ता रोकने के लिए सोच समझ के जनाब हुर को भेजा गया था। अगर रास्ते में जंग करनी पड़ी तो हुर जैसा शुजा उस जंग को जीत जाएगा, बेशक हुसैन के काफ़िले में जितने ही बड़े लोग क्यों ना हों, हुर कभी कहीं से खाली नहीं पलटे थे, ऐसा शुजा था। और फिर कमांडर्स नकल करते हैं, यजीदी फ़ौज के सिपाह सालार नकल करते हैं और कहते हैं, हमने देखा हुर के माथे पर पसीना चमक रहा था और उसका बदन लरज रहा था। हम हैरान हुए और कहने लगे, कल हमारी फतह यकीनी है और तुम्हारे अंदर खौफ और कपकपी है। ये सोचकर हुर ने वो मीटिंग छोड़ी, बाहर आए और कहने लगे, मैं पानी पीने जाता हूँ। अपने खेमे पर गए, अपने घोड़े को तैयार किया, अपने बेटे के सामने गए और कहने लगे, मुझे लगता है कि मुझे यहाँ से रुख्सत लेनी चाहिए है। उनका बेटा नकल करता है, कहता है, मैंने देखा कि मेरे बाबा ने सबसे ये कहा, वो पानी पीने के लिए जा रहे हैं, मुझसे ये कहा कि वो यहाँ से नकल कर रहे हैं, यहाँ से मूव कर रहे हैं, और फिर जो उन्होंने ज़ैन कसी है अपने घोड़े की, वह ऐसे कसी जैसे वो मैदान में जंग करने जा रहे हैं। मुझे शक पड़ा, कहीं ये तौबा तो नहीं कर रहे। मैं अपने बाप के पास गया और मैंने उनसे कहा है, बाबा अगर आप हक के रास्ते पर जा रहे हैं तो क्या अपने बेटे को छोड़ कर जाएंगे? फरमाया कि ऐ मेरे फर्जंद, मैं इस वक्त पानी को छोड़कर तिश्नगी का इंतखाब कर रहा हूँ, चाहो तो मेरे हमराह आ जाओ। मैं ज़िंदगी को छोड़कर मौत को इंतखाब कर रहा हूँ, चाहो तो मेरे साथ आ जाओ। जब ये गुफ्तगू उनके ग़ुलाम ने सुनी, कदमों में आकर गिर गया और कहने लगा, मुझे इस जहन्नम में तन्हा छोड़ कर ना जाइए। ये तीन मुजाहिद थे जो रात को शब आशूर हुसैन के लश्कर की जानिब चलने लगे। इन्होंने अपने घोड़ों को और उनके रकाबों को कसा, ज़ैन मोहकम की और जो सिपर होती है, जो ढाल होती है उसको उल्टा कर दिया। उसको उल्टा करने का मतलब ये होता है
कि हम कोई जंग का इरादा नहीं रखते, सुलह का पैगाम लेकर आए हैं। दूसरी जगह रिवायत में मिलता है कि उन्होंने अपने हमराह एक सफ़ेद झंडा किया और ख़याम हुसैनी के करीब जाने लगे। जब करीब गए तो जनाब हुर ने एक नारा, एक ऊंची आवाज़ में सवाल किया, वो ये था, या सैयदी हल्ली तौबा, ए मेरे मौला क्या मेरे लिए तौबा है। जब उड़ती हुई खाक, तीन लोग ऐसे आते हुए नज़र आए, दूसरी जानिब ख़याम हुसैनी में मौजूद लोगों ने सैयदुश्शहदा को अपने हिसार में लिया और कहने लगे, न जाने कौन है। मेरे मौला ने हुर की आवाज़ सुन ली, फरमाया, ये मेरा मेहमान आया है, ये मेरा मेहमान आया है, इस हलक़े को तोड़ दो, मैं अपने मेहमान का इस्तकबाल करना चाहता हूँ। मेरे मौला सैयदुश्शहदा आगे बढ़े, अपनी बाहें खोल दी। हुर ने देखा कि वो जिसको मैंने तीन दिन भूखा और प्यासा रखा, वो जिसको मैंने रास्ता बदलने पर मजबूर कर दिया, वो जिसके बच्चे आज अलअतश अलअतश मेरी वजह से कहते हैं, वो मेरा इस्तकबाल करता है। दौड़ते हुए घोड़े से जनाब हुर ने ख़ुद को नीचे गिराया और घुटनियों के बल चलते हुए इमाम की खिदमत में आए। मेरी जान कुर्बान जन्नत के उस शहजादे के ऊपर जिसने हुर जैसे गुनाहगार को शानों से पकड़ा और सीने से लगाया। आप कहाँ ढूंढ सकते हैं ऐसा मौला, कहाँ से मिल सकती है ऐसी अजीम हस्ती जो अपने ऊपर जुल्म व सितम करने वाले को इस तरह से अपनी बाहों अपनी आगोश में ले ले। हुर ने सिर्फ इतना कहा है, मौला मैं आपका गुनाहगार हूँ, मैं आपका कसूरवार हूँ, मेरी वजह से आपके बच्चे आज बिलख रहे हैं। मेरे मौला ने फरमाया, ए हुर ऐसा ना कह, तू मेरा मेहमान है, मैं शर्मिंदा इस बात पर हूँ कि पहले जब तू मेरे पास आया था तो मैंने तुझे भी सैराब किया था, तेरे जानवरों को भी सैराब किया था, लेकिन अब के जब तू मेरे पास आया है तो मुझे ना तुझे पिलाने के लिए पानी है और ना ही तेरे ग़ुलाम तेरे फर्जंद को पिलाने के लिए पानी मौजूद है। अल्लाह जाने और हुर की आंखें जाने उसने कितनी देर उस चेहरा नाज़रीन की ज़ियारत की। बस इतना कहा, ए मौला इस गुनाहगार को एक इज़्ज़त दे दीजिए, कल जब मक्तल सजेगा और हुसैनी लश्कर की जानब लोग बढ़ेंगे तो दिफा करने के लिए सबसे पहले मेरा ग़ुलाम, मैं और मेरा फर्जंद आगे बढ़ेंगे। मौला ने इज़्ज़त दिया। 10 मुहर्रम आई, बहुत सारे जानसार हुसैन के हमराह शामिल हुए। जनाब हुर खिदमत में आए, कहने लगे, आका वादा वफा कर दीजिए। फरमाया, तुम्हें इजाज़त है, सबसे पहले जनाब हुर के ग़ुलाम मैदान कारज़ार में गए घुमसान की जंग की। जब मैदान से ग़ुलाम की आखिरी सदा आई, उसने विदा कहा, जनाब हुर आगे बढ़े। फरमाया, ए आका ग़ुलामों के ग़ुलामों का जनाजा कभी भी उनका लाशा आका नहीं उठाते, मैं मौजूद हूँ, मैं अपने ग़ुलाम का लाशा उठा कर लाऊँगा। उसके बाद जनाब हुर ने कहा, ए आका आप इज़्ज़त दीजिए, मैं अपने फ़र्जंद को आपकी खिदमत में पेश करूँ। मौला ने इज़्ज़त दिया, बेटा महाज पर गया, मैदान कारज़ार में गया घुमसान की जंग की। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आया जब उस बेटे ने भी पैगाम आखिर दिया, इमाम से विदा किया, अपनी शहादत की बशारत दी। जब यह सुना तो जनाब हुर अपनी जगह से उठे। मेरे मौला ने जनाब हुर का रास्ता रोका और फरमाया, ए हुर कभी भी बूढ़ा बाप जवान बेटे का लाशा उठाने नहीं जाता, ये तेरा इम्तिहान नहीं है, इजाज़त दे मैं जाऊँ और तेरे बेटे को उठा कर लाऊँ। मैं कहूँगी, ए असवर साबरीन मेरे मौला, ए मेरे आका हमारी जान कुर्बान आपके सब्र पर, हुर को आपने जवान बेटे के पास नहीं भेजा, लेकिन मेरी जान कुर्बान जब एड़ियां रगड़ कर जनाब अली अकबर शबीह रसूल आपसे कहेंगे, अलैका मिन्नी सलाम या बता या बाब दिलो, ए मेरे मौला, उस वक्त आप जनाब अली अकबर के पास जाएंगे और उस शबीह पैगंबर को ये कयामत हुसैन जाने या शबीह रसूल जाने या मेरा अल्लाह जाने। अलगर्ज
जनाब हुर के जवां साल की लाश मेरा मौला उठा कर लाया और जनाब हुर को इसने जिहाद मिला। तारीख कहती है हुर ने एक शुजा दलेर सिपाह सालार की मानिन जंग की, यहाँ तक कि एक मौका ऐसा आया कि एक नेज़े का वार हुर के सर अथर पर हुआ। जनाब हुर जैन से ज़मीन पर आए, जब आए तो सदा दी और कहा अलैकुम इन्नी सलाम या अब्दुल्लाह, मेरा सलाम आखिर कबूल करना, मौला सलाम को कभी रद्द नहीं करते। हुर ने सलाम किया था, जवाब देने के लिए गए, असादा रो गुनाहगार है, तौबा करने वाला है, जालिमों के साथ रहा था। जब उसने बुलाया तो इमाम कैसे गए, दौड़ते हुए गए, हुर का सर अपनी आगोश में रखा, जब सर पर नेजा देखा, नेजे की अनी निकाली और अपने पटके में से एक रोमाल निकाला, फरमाया ए हुर मेरी माँ जहरा ने इसको अपने हाथ से बुना था, ये मैं तेरे सर पर बांधता हूँ। हुर की आंखों से खून साफ किया, हुर ने कहा जहरा ने हदिया दे दिया, मैं कहूँगी ए मेरे मौला, हुर जैसा गुनाहगार आया उसने आपसे माफ़ी मांगी, आपने बख्शिश भी दे दी और बख्शिश के साथ रोमाल जहरा दे दिया, उसका जख्म नजर आया था, ए मौला जरा हमारे दिलों के जख्मों पर नजर कीजिए, हमारे दिलों पर कितने जख्म हैं जो मुंतजर हैं उस रोमाल जहरा के, जो हमारे इन जख्मों पर रखे जाए। और फिर उसके बाद मेरे मौला ने क्या कहा, या हूर अंता अखीफ दुनिया वलाखिरा, तू दुनिया में भी मेरा भाई होगा और आखिरत में भी मेरा भाई होगा। आज़ादारों आपका मौला तौबा करने वाले को अपना भाई बनाता है, ये फर्श अज़ा हुर जैसे ताइब का नाम, परवरदिगार हमें भी तौबा की तौफीक इनायत फरमा, हमारे भी गुनाह ने सगीरा कबीरा को माफ़ फरमा, हमें भी हुसैनी बना दे। अल्लाह लानतुल्लाह अलल क़ौम ज़ालिमीन।